العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله مولاك العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. کعبے کے بدر التجا تم پہ کروڑ درود، طیبہ کے شمس الضحا تم پہ کروڑ درود، شافع روز جزا تم پہ کروڑ درود، دافع قبلا بلا تم پہ کروڑ درود، ذات الانتخاب وصف لاجواب نام ہوا مصطفیٰ تم پہ کروڑ درود، اور کوئی غیب کیا تم سے نیا ہو بلا جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑ درود، آنکھ عطا کیجئے اس میں ضیا دیجئے جلوہ قریب آ گیا تم پہ کروڑ درود، اور کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے، کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے، ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروڑ درود، ٹھیک ہے نام رضا تم پہ کروڑ درود. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رحمۃ للعالمین وعلى آلک واصحابک اجمعین. نوائے سنۃ الاعتکاف. محترم حاضرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے، اس نے اپنے حبیب کے صدقے میں اپنے فضل و کرم سے ہمیں ماہ مبارک جیسا بابرکت مہینہ عطا فرمایا، اور اس مہینے کے آج 22 تاریخ ہے، گویا کہ 22 روزے ہمارے اور آپ کے مکمل ہونے والے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے میں ہم سب کے روزے نماز اور عبادتیں قبول فرمائے اور بار بار رمضان مبارک کا مہینہ دکھائے. ماشاء اللہ، اس آخری عشرے میں ایک اہم عبادت بھی شروع ہو گئی جس کو اعتکاف کہتے ہیں. یہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ہی پیاری سنت ہے، بندے کو ایک سوئی میں ہو کر کے الگ تھلگ ہو کر کے عبادت کرنے کا، رب کو راضی کرنے کا بہترین موقع ملتا ہے، اور سب سے بڑی بات اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. حضور علیہ السلام نے خود اس کو کیا ہے، اور اس کا فوائد کیا ہے بتایا گیا. جو بندہ 10 یا 9 بیٹھا اللہ کی رضا کے لیے، حضور علیہ السلام کی سنت پر عمل کرنے کے لیے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ پہلے تو اس کے گناہوں کو معاف کر دے گا، اور دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ اس کو 2 حج اور 2 عمرے کا ثواب ملے گا. اور بقیہ فرمایا گیا کہ جو بندہ اعتکاف میں بیٹھتا ظاہر سے بات جنازہ ہو جائے، کوئی بیمار ہو جائے تو دیکھ بھی نہیں جا سکتا، عیادت نہیں کر سکتا ہے، ماں باپ کی خدمت کرنا، بیوی بچوں کا پرورش کرنا وہ نہیں کر پاتا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اعتکاف میں بیٹھنے والے کو فری میں جو ہے وہ ثواب عطا فرماتا ہے. اگر ضرورت پڑ گئی، کسی کو خیال آئے کہ بچوں کو دیکھ لیتا، ماں باپ کی خدمت کر لیتا، تو گویا کہ اس کو فری میں جو ہے اس کو ثواب ملے گا. جنازہ ہو گیا نہیں جا سکتا بندہ، لیکن اس کو بغیر کیے ہوئے اجر ثواب ملے گا. بہت ہی بہترین عبادت ہے جو شروع ہو گئی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اعتکاف میں بیٹھنے والوں کو خوب خوب نیکیاں عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کی نیکیوں کی برکت سے ہم سب کے لیے مغفرت فرمائے. آج انشاءاللہ قرآن کے تعلق سے ہم گفتگو کریں گے، عظمت قرآن، فضائل قرآن پر انشاءاللہ. یہ قرآن کریم جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل کیا، اس کا اصل مقصد کیا ہے، یہ تو سبھی جانتے ہیں کہ قرآن مقدس رمضان المبارک کی جو ہے 27 شب میں نازل ہوا، لوح محفوظ سے پہلے آسمان پر نازل کیا گیا، اور پہلے آسمان سے حضور علیہ السلام کے قدم اطہر پر تھوڑا تھوڑا کر کے جیسی جیسی ضرورت پڑتی رہی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جو پیش کرتا رہا. تو انشاءاللہ آج جو ہے قرآن ہی کی زبان میں، قرآن ہی کی روشنی میں، اس کی آیت میں ہم قرآن کی فضائل سنیں گے. سب سے پہلے جو فرمایا گیا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان. رمضان کا مہینہ جس میں قرآن اتارا گیا، جو لوگوں کو حق کا راستہ دکھاتا ہے، اور اس میں ہدایت کی روشن دلیلیں ہیں، اور حق اور باطل کو علیحدہ علیحدہ کرنے والا، گویا کہ جو ہے
इस छोटी सी आयत करीमा बयान कर दिया गया ये मुबारक महीना जो रमज़ान का महीना, इसी महीने में कुरान उतरा और सिर्फ यही कुरान नहीं बल्कि दीगर किताबों के बारे में फरमाया गया, तौरात हो, ज़बूर हो, इंजील हो, अल्लाह तबारक व तआला ने उनको भी जो रमज़ान के महीने में उतारा जाहिर सी बात है उन किताबों को ये फजीलत और ये मकाम मिला था। तो तमाम किताबों में जो सबसे अफ़ज़ल वाला किताब है उसको दूसरे महीने में कैसे किया जा सकता था। बहरहाल अल्लाह तबारक व तआला ने इस कुरान को इसी महीने में नाज़िल फरमाया और जिस कुरान के अंदर जो है लोगों के लिए हिदायत है, हुज़ूर अलैहिस्सलाम के ज़माने के लोग हों या उसके बाद के लोग हों या आज तक या क़यामत तक आने वाले जो भी हिदायत चाहते हों कि हमें सीधा रास्ता मिल जाए, हम गुनाहों से बच जाएँ और अच्छे इंसान बन जाएँ, उसे कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ कुरान को पकड़ लें और कुरान पर अमल करें, उसके ज़ाहिरी अल्फाज को अच्छी तरह जो है समझे और उसके बातिनी अल्फाज को समझे, अल्लाह तबारक व तआला उसे गुमराही से बचाएगा और हिदायत पर रखेगा। बल्कि हदीस पाक में फरमाया गया कि फितनों का ज़माना जब होगा और लोग फितनों में पड़े होंगे, तरह तरह के बकवास और बातों में होंगे, जो बंदा कुरान को मजबूती से पकड़ा रहेगा तो गोया कि जो है वो फितनों से महफूज रहेगा। और मजबूती से पकड़ने का मतलब ये नहीं कुरान को जैसे हमने गिलाफ में बांध करके घर में रख दिया या मजबूती से पकड़ा हुआ है, ये मतलब नहीं है, बल्कि उस पर अमल करने का है कि बंदे उसको अच्छी तरह पढ़ें, उसको समझें, हलाल हराम की तमीज़ करें और जो कुरान हुक्म देता है उस पर अमल करें और जिससे मना करता है उससे बात रहें, इंशाल्लाह हर फितने से महफूज रहेगा और इंशाल्लाह जब दुनिया से जाएगा हिदायत याफ्ता जाएगा। और आखिर में फरमाया गया इस कुरान के अंदर जो है रोशन दलील है जिस चीज़ के बारे में आप चाहिए, क़यामत का मंजर देखना है कुरान से पूछिए, कुरान आपको तफसील से बताएगा। जन्नत के मनाजिर देखने हों आप कुरान को खोलिए, कुरान से पूछिए, आप जन्नत के मनाजिर जान करेगा। पहले कौमों को जो है अगर आप हालात जानना चाहते हैं कि हज़रत नूह अलैहि सलाम के कौम पर अज़ाब क्यों आया, किस तरह तबाह बर्बाद किए गए, तो कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, कोई और किताब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप कुरान को खोलें। अगर खुद नहीं समझते हों किसी आलिम दीन से जो 11-12 साल तक मदरसे में पढ़ा हो, जो कुरान को समझाना जानता हो, उसके पास बैठना आपको समझाएगा। तो गोया कि जो है आप जिस चीज़ के बारे में दलील चाहते हों, बल्कि फरमाया कि हर हर चीज़ का बयान मौजूद है, यह और बात है हम समझ पाए न समझ पाए, लेकिन कुरान ही में अति बयान बिल्कुल सही हर चीज़ का बयान अल्लाह ताला ने कुरान में बयान कर दिया है। और अगर हम नहीं जानते हैं, नहीं समझते, तो यह हमारी कोताही है, हमारी गलती है। और फरमाया गया ये कुरान जो है खुदा और फुरकान भी है, यानी इसमें हिदायत की बातें में है और हक और बातिल के दरमियान फ़र्क करने वाली चीज़ है। अगर आदमी को किसी मामले में शुबा हो गया कि पता नहीं ये सही है या वो सही है, ये वाले अच्छे रास्ते पर जा रहे हैं, ये वाले अच्छे पर जा रहे हैं, तो आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, कुरान आपको बताएगा। और कुरान अगर आप खुद नहीं समझते हैं तो जिन लोगों ने कुरान को समझा आप उनसे पूछिए, सहाबा कराम से मालूम कीजिए, ताबईन से मालूम कीजिए, ऐसे मुज्तहिदीन से पूछिए कि कुरान की ऐसी आयत करीमा का मफहूम और मतलब क्या है, तो कुरान खुद बताएगा इसका मफहूम और मतलब ये है और इस पर जो हमें अमल करना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला ने जो कुरान को या दीगर किताबों को नाज़िल फरमाया उसका असल मकसद ये था कि अल्लाह तबारक व तआला के पैगाम लोगों तक पहुँचाए जाएँ और लोगों को बताया जाए कि अल्लाह एक है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं। मेन मकसद इसका यही था। और जो भी नबी तशरीफ लाए, जिनके पास किताबें नाजिल हुई या उनके पास सहीफे थे, उन्होंने उसके रोशनी में अपने अपने कौमों को जो है गोया के रास्ते बताते रहे, हिदायत देते रहे, यहाँ तक कि इस किताब का जिक्र, हुजूर का जिक्र भी उनकी किताबों में था कि फलां नबी तशरीफ लाएंगे, उनके औसाफ़ कमालात ये होंगे, उन पर ये किताब नाजिल हुई, गोया के जो है उनकी किताबों में इस बात का जिक्र भी किया गया था। और हुजूर अलैहिस्सलाम पर जो कुरान नाजिल हुआ, हुजूर अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने सरापा मौजज़ा बना करके भेजा है। हुजूर सैयदी आला हज़रत इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह की सरता व कदर शान है ये, इंसान है इंसान तो इंसान है ये, कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, ईमान ये कहता है मेरी जान है, यानी हुजूर अलैहिस्सलाम के बहुत सारे मौजज़ात हैं, सर के बाल के लेकर के पैर के नाखून तक पूरा का पूरा मौजज़ा और कमाल है। लेकिन तमाम मौजज़ात में सबसे अज़ीम तरीन मौजज़ा जो है कुरान करीम है, जो हुज़ूर अलैहिस्सलाम के ज़माने के हालात भी बताता है और अभी भी बताता है और क़यामत तक बताता रहेगा। हुज़ूर अलैहिस्सलातु तस्लीम के कमालात, मौजज़ात, उनके फ़ज़ाइल जानना हो किसी और से पूछने की ज़रूरत नहीं है, कुरान खुद बताएगा हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या थे और क्या
आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से किसी सहाबी ने पूछा था कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम के अखलाक क्या थे, तो हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया काना खुलुकुल कुरान, यानी हुज़ूर अलैहिस्सलाम के जो किरदार और कैरेक्टर थे वो गोया कि बस कुरान के आयत मुताबिक थे, कुरान जो कहता था उसी पर अमल करते थे और कुरान जो मना कर देता था उससे बाज रहते थे। इसीलिए तो अल्लाह ताला ने फरमाया लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना, यानी बेशक तुम्हारे लिए रसूल की जिंदगी में बेहतरीन नमूना है, यानी हुजूर अलैहिस्सलाम का बचपना देखें, जवानी देखें, शादी के बाद बीवी बच्चों के हकूक देखें, माँ बाप के हकूक देखें, यानी जिस अंदाज में आप देखना चाहें, यहाँ तक कि गरीब आदमी भी देखना चाहे हुजूर अलैहिस्सलाम परेशानी के आलम में फाकाशी के आलम में कैसे जिंदगी गुजारते थे उसके लिए भी नमूना मौजूद है। एक ताजिर और बिजनेसमैन अगर देखना चाहता है तो हुजूर अलैहिस्सलाम जो किस तरह बिजनेस करते थे, कारोबार करते थे और किस अंदाज में उन्होंने कारोबार को आगे बढ़ाया उसके लिए मौजूद है। एक इमाम एक मुदर्रिस देखना चाहता है हुजूर अलैहिस्सलाम कैसे अपनी जिम्मेदारी निभाते थे, किस तरह नमाज पढ़ाते थे, किस तरह बच्चों को पढ़ाते थे, बड़ों को पढ़ाते थे, उनके लिए भी नमूना मौजूद है। गोया कि जिस गोशे पे आप चले जाएं आपको कुरान उसकी रहबरी बताएगा और कुरान कहेगा कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है गोया किस अंदाज में जिंदगी गुजारा। आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं दीगर जो किताबें थी उनके लिए कोई गारंटी नहीं थी किताब हमेशा हमेशा के लिए, लेकिन कुरान ने जो है कुरान ने बयान किया कि कुरान अल्लाह का कलाम है, आखिरी किताब है और ये किताब जो है हमेशा हमेशा रहने वाली है। और यही वजह है आप दूसरी किताबों को अगर ढूंढना चाहें किसी भी दुनिया में चले जाएं कि ओरिजिनल अरबी में, इब्रानी में, सुरियानी में, ज़बूर हो, तौरात हो या इंजील हो किताब मिल जाए आपको नहीं मिलेगी। उन लोगों ने अपने मर्जी के एतबार से उन किताबों को बदल दिया, अहकाम को बदल दिया, यहाँ तक कि अपने शरीयत को बदल दिया। उनकी किताब आज भी कहती है कुरान एक है, अल्लाह एक है, लेकिन वो लोग बोलते हैं अल्लाह ताला तीन है, तीनों में से एक है। वो या उन्होंने अल्लाह ताला के अहकाम को बिल्कुल बदल दिया और उन्होंने कोई कसर बाकी ना रखी। यही वजह कि ज़माने में अहले किताब का जिक्र कुरान में मौजूद तो ज़रूर है, लेकिन आप अहले किताब के अहकाम को इस ज़माने में अमल नहीं कर सकते क्योंकि अपने दीन और शरीयत पर है ही नहीं है, लेकिन उनका जिक्र जो है कुरान में तफसील से बयान किया गया और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छी तरह बयान फरमाया। और ये कुरान जो हमारे पास मौजूद है ये इसी अंदाज में नाजिल हुआ, इसमें एक भी ज़ेर ज़बर का फ़र्क नहीं है। रब तबारक व तआला ने ऐलान फरमाया इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, कि बेशक हम इस जिक्र को कुरान को नाजिल करने वाले हैं और हम इसी की हिफाजत भी करेंगे। आप देख लें हुज़ूर के ज़माने से लेकर आज तक इस्लाम को, मुसलमान को, कुरान को मिटाने की कितनी कोशिश की जाती है, पूरी हुकूमत या पूरे लोग लगे होते हैं लेकिन आज तक इसका बाल लेकर ना हुआ, इससे ज़बर का फ़र्क नहीं हुआ। क्यों? ये अल्लाह की किताब है, अल्लाह का दीन है, इसको कोई मिटा नहीं सकता, इसको कोई बदल भी नहीं सकता। और जो कोई इसकी बात आदतों को, बात चीज़ों को बदलना चाहे वो खुद दुनिया से निस्ब नाबूद हो जाता, उसका नाम निशान तक नहीं होता। चाहे जो दुनिया के किसी गोशे से कोई ऐसा कम्बख्त उठे बोले फ़लाँ आयत करीमा को निकाल देना चाहिए, ये ऐसा बोलती है वैसा बोलती है, तो बजाय जो है उसको निकालेगा अल्लाह तबारक व तआला उसी को तबाह बर्बाद कर देता है। क्यों? ये कोई हंसी खेल की बात नहीं है, ये रब का कलाम है जो पूरी दुनिया को चला रहा है, माँ के पेट में बच्चों को जो खाना दे रहा है, और चाहे समंदर में हो, दरिंदे हो, जहाँ भी हो, अल्लाह ताला सबकी रोजी दे रहा, सबको खिला पिला रहा, तो अपने हबीब पर नाजिल हुई किताब को कैसे बदल देगा, कैसे कोई जो खराब कर सकता है। गोया कि अल्लाह ताला ने ये जो है वादा किया है और कुरान का ये बहुत बड़ा मुजज़ा है कि आज दुनिया के अंदर एक तो नहीं बल्कि लाखों हुफ़्फ़ाज़ इकराम मौजूद होते हैं और ये कुरान का मुजज़ा और एजाज ही है कि पहले की जो किताब थी तौरात हो, ज़बूर हो, इंजील हो, उसको लोग अंबिया इकराम ही सिर्फ याद कर सकते थे, दूसरे के दिल में उतरती ही नहीं थी। जिस तरह आज के दौर में दुनिया के अंदर जितनी भी किसी की किताब हो अगर हूबहू कोई पूरा याद करके सुना दे तो हम जाने कि इसको पूरे रामायण याद है, फला किताब याद है, उसमें पूरा हूबहू याद ही नहीं कर सकता। लेकिन कुरान एक ऐसा मौजज़ा वाला किताब है, इसमें छोटे हों, बड़े हों, मर्द हों या औरत हों, यहाँ तक कि गैर भी अगर सिर्फ सीखने के लिए आते हैं कि हम देखें इसमें क्या कुरान याद होता है, नहीं है, उनके दिल में भी कुरान उतर जाता है। तो ये कुरान का मुजज़ा है कि सीने में उतर जाता है। लेकिन आप अच्छी तरह जानते हैं कुरान किस दौर में नाजिल हुआ, हुज़ूर अलैहिस्सलाम का जो दौर था जाहिलियत का दौर कहा जाता है,
और उस दौर में जितनी बुराइयां जितनी बेहयाइयां दुनिया में हो सकती थी या होंगी तमाम की तमाम बुराइयां पाई जाती थी। बिल्कुल कह लीजिए बंजर और पथरीली जमीन जहाँ पर कोई घास उगने ना हो, और पत्थर लोग भी थे और पत्थरीले इलाके भी थे, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब को नाज़िल फरमाया और साथ ही साथ में कुरान को उतारा उन्हीं पत्थर जैसे लोगों को जिनके दिल इतने सख्त थे कि कत्ल या मर्डर करके अपना फख्र से बोलते थे आज मैंने ये काम किया है। औरतों को इस अंदाज में सताते थे जिसकी कोई मिसाल नहीं है, न माँ बाप का हकूक था ना भाई बहनों का हक था, यहाँ तक कि इतनी दरिंदगी कि ऐसे जानवर भी नहीं करते हैं कि जबकि जो अपने बच्चे को मार डालें, लेकिन उस जमाने के लोग अपनी सगी बच्चियों को गड्ढा खोद खोद करके जमीन में दफन कर देते थे। कुरान ने उस मंदिर को भी बयान फरमाया यानी जब उन दफन की हुई बेटियों से पूछा जाएगा तुम्हें किस जुर्म पर कत्ल किया गया, जाहिर सी बात उनका कोई जुर्म नहीं था, ये जाहिलियत का दौर था, बाप खुद जो है गड्ढा खोद करके अपनी बेटियों को दफन करता था, एक एक नहीं कई कई एक बच्चियों को, और लोग फख्र से बयान भी करते थे मैंने इतनी बेटियों को दफन किया। आज कितना भी गया गुजरा जमाना है, कितने भी बुरे लोग हैं, लेकिन ऐसा शायद ही कहीं सुनने में आता होगा। तो गोया कि जमाने में कुरान नाजिल हुआ उनके अंदर जो हर बुराई पाई जाती थी, लेकिन यही जब कुरान आया आखिरी किताब आई और हुजूर अलैहिस्सलातु तस्लीम को उन्हें तालीम मिली तो कुरान में जो है उनके जहन को बदल दिया। जो माँ की कदर नहीं करते थे माँ के पदों को चूमने लगे, जो बच्चियों को दरगोर करते थे उन बच्चियों को कंधों पर बैठा के खिलाने लगे, और वही बच्चियाँ जो हैं जन्नत में ले जाने के लिए जरिया और सबब बन गई। हुजूर ने फरमाया जो एक दो बेटियों को खिदमत करेगा उनकी परवरिश करेगा उनको अच्छी तरह खिला पिला बढ़ा करके शादी कर देगा, अल्लाह ताला इन बच्चियों के जरिए बाप को जो जन्नत अता फरमा देगा। ये बच्चियाँ जो है जहन्नम से आड़ बन जाएंगी। ये कुरान ने ऐसी तालीम दिया कि लोग जो है इधर बदल गए, और जो डाकू लुटेरे थे जिनको जो कोई तमीज नहीं थी वो लोगों के रहबर और रहनुमा बन गए। आज कुरान के अंदर जो है जगह जगह उनके लिए है रज़ियल्लाहु अन्हुम रज़ू अन्हु, अल्लाह ताला उनसे राजी हो गया और ये अल्लाह ताला से राजी हो गए। ये किसने बदला? ये अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की बरकत थी, और साथ ही साथ में हुजूर की तालीम थी कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने जो तालीम दिया उसका इस कदर असर हुआ कि लोग जो कुरान को सुनना पसंद नहीं करते थे कुरान करीम की आयत करीमा को सुनते उनके दिल बिल्कुल मुरझा जाते, और जो हुजूर को कत्ल करने के इरादे से तलवार लेके आते जब कुरान करीम की आयत करीमा को सुनते तलवार को किनारे रखते इस्लाम में दाखिल होकर के कलमा तैयबा पढ़ करके मुसलमान हो जाते। ये किसका एजाज था? ये कुरान का एजाज था। गोया कि कुरान भी आज भी जो ये तब्दीली ला सकती है, लेकिन लोग जो है बदलने के लिए तैयार नहीं है। अगर आप कुरान की बात करें दीन की बात करें तो लोग कहते हैं इस जमाने में कौन अमल करेगा, इस जमाने में कौन इस पर चल सकता, कोई चले या ना चले आप लोग चल करके दिखाओ, आप अपने घर वालों को बताओ कि कुरान क्या है, इसकी अजमत क्या है, हमें कुरान ये बताता है। तो गोया कि कुरान जो है अल्लाह की जो आखिरी किताब है, इसके बाद कोई दूसरी किताब भी आने वाली नहीं है, यही कुरान हुजूर का मौजदा भी है। जिसको भी हिदायत लेना है सही रास्ते पर जाना फितने से बचना है तो आपको कुरान की तरफ आना पड़ेगा। अगर बंदा जो है अपने घर को तब्दील करना चाहता अच्छे माहौल में लाना चाहता या किसी भी इलाके को, आप किसी भी इलाके के हालात को पढ़ लें वहाँ पे बेहयाई बुराई होती हो, लेकिन एक छोटा सा मदरसा कायम कर दें, मदरसा कायम करके कुरान की तालीम दें लोगों को सिखाएं बच्चों को तालीम दें, आप देखेंगे 2 साल के अंदर जो है उसमें तब्दीली आ जाएगी। जो बच्चे पढ़ेंगे नमाज पढ़ेंगे कुरान पढ़ेंगे मस्जिद में आएंगे नेक बनेंगे, उनको पता चलेगा हमारा रब कौन है हमारे रसूल कौन है माँ बाप का हुक्म क्या है, तो जब जो है वो सुधरेंगे धीरे धीरे ये कौम जो सुधर जाएंगे। आप जिस इलाके में कहीं का भी मदरसा ले लें आप उसकी तारीख पढ़ें पता चला इस तरफ जो है डाकू का गढ़ होता था यहाँ से कोई गुजरता भी नहीं था, लेकिन मदरसा पाएगा बच्चे पढ़ने लगे तरक्की होने लगी आज वहाँ पर जो है सुन्नियत का मरकज बना हुआ है, आज वहाँ पर लोग जो हिदायत याफ्ता होने के लिए और 10-10 साल गुजारने के लिए दीन की तालीम हासिल करने आते हैं। क्यों? मदरसा की बरकत से। इसीलिए हुजूर से यदि आप इरशाद फरमाते हैं मस्जिद बनाना आसान है लेकिन मस्जिद को आबाद करना बड़ा मुश्किल है। मस्जिद कैसे आबाद होगा? वो मदरसे के जरिए आबाद होगा। मदरसे में बच्चे पढ़ेंगे दीन की तालीम हासिल करेंगे उनको पता चलेगा नमाज क्या चीज़ है, नमाज को जब पढ़ेंगे मस्जिद को आबाद करेंगे। लेकिन आज देख लें क़यामत की निशानी भी है कि मस्जिदें आलीशान हैं बड़ी बड़ी हैं नमाज़ी नहीं है,
अगर फजर में देखे हम चाहे दो तीन सब मुश्किल से हो जाए, रमजान का महीना हम सबका थोड़ा ज्यादा हो, लेकिन और दिनों में देख लें कितने नमाजी होते हैं। लेकिन जहाँ मदरसा होता है वो मस्जिद जो पूरी खाली पड़ी होती है, क्यों? उनको नमाज तो पढ़ना ही पड़ना, अगर नहीं पढ़े तो छड़ी मार के पढ़वाते हैं, आदत डलवाते हैं कि एक वक्त की नमाज छोड़ी तो तेरी सजा यह है। कोई कई बच्चों को खारजा भी कर दिया जाता है कि नमाज तुमने छोड़ी थी, इतनी बार ये आदत पड़ी इसलिए तुम मदरसे के लायक नहीं। तो वो या कि जो है मस्जिदों को आबाद करना है तो वो या कि कुरान की तालीम को आम करना है। और अल्लाह तबारक व तआला ने जो है इस कुरान को प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर नाज़िल फरमाया, उसका जिक्र कुरान में जगह जगह है। हम चंद आयत करीमा को जो है आपको पढ़ करके सुना, आपको अंदाजा लगे कि जो कुरान उतरा किस अंदाज में उतरा और किस तरह हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में पेश किया गया। कुरान करीम में फरमाया गया, कुल नज़ला रूहुल्कुदुस मिन रब्बिका बिलहक़ लियुसब्बिता अल्लज़ीना आमनू व हुदा व बुशरा लिल्मुस्लिमीन, सुनन नहल 14वें पारे की आयत करीमा। रब ने फरमाया, फरमा दीजिए नाज़िल किया उसे रूहुल कुद्स ने आपके रब के तरफ से हक के साथ, ताकि साबित कदम रखे उन्हें जो ईमान लाए हैं, और ये हिदायत और खुशखबरी है मुसलमानों के लिए। यानी कुरान जो है हजरत जिब्रील अमीन अल्लाह ताला की तरफ से लेकर के आते हुजूर को सुनाते, और इसकी वजह क्यों पड़ी? जाहिर सी बात है बंदे गुनाहगार हैं, सियाकार हैं, रब से डायरेक्ट कैद हासिल नहीं कर सकते। अल्लाह ताला ने अंबिया कराम को जरिया सफर बनाया, या अंबिया कराम जो है अल्लाह की बात को लाए और लोगों तक पहुँचाए। और यही वजह है जो लोग इस सिलसिले को बरकरार रखते हैं कि अल्लाह का कलाम को समझते हैं और नबी को जो जरिया और मुअल्लिम समझते हैं वो कामयाब भी हो जाते हैं, लेकिन जो डायरेक्ट पहुँचना चाहें वो कहीं भी नहीं पहुँच पाते। इसलिए हमें जरिया और सबक बनाएगा। और आज भी कुरान में है, ये कुरान बोलते ही कहा है कि कुरान फिर कहा है वो बोलता, हमें कुरान में जो कुछ है वही कुछ बस है, हमें और कुछ हदीस पर अमल करने की जरूरत नहीं है। आप कुरान ही में है, अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाया सूरह जुमा के अंदर, वल्लज़ी बअथ फिल उम्मीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिहि व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुम किताब व हिकमा व इन कानू मिन क़ब्लु लफी ज़लालिम मुबीन व आखरीन मिनहुम लम्मा यलहक़ु बिहिम व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। इसका खुलासा यह है, रब ने फरमाया कि अपने उम्मी गवारों के अंदर अपना प्यारे हबीब को महबूस फरमाया, या ऐसा मेरा प्यारा हबीब है जो अल्लाह की किताब की तिलावत फरमाता है, उनको हिकमत सिखाता है, उनको पाक व सुथरा रखता है। और अगर जब वो गुमराही में थे और दूसरे लोग जब इनसे मिले नहीं है, जैसे हम लोग का जमाना है, उनको बाद का जमाना है, अल्लाह के हबीब उनको भी सिखाते हैं। अगर आप अकेले में बैठ करके और ये फैज लेना चाहें हुजूर पर तुम शरीफ पढ़ करके कोई किताब समझना चाहते हो, नहीं समझ में आ रहा, हुजूर की आयत करीमा ये जो खास है इसको पढ़ करके हुजूर की तरफ तवज्जो करें, और आप जो वसीला ढूंढें अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको तालीम देंगे, आपको बताएंगे। और बहुत सारे अल्लाह के वली ऐसे हैं उनका कोई उस्ताद भी नहीं मिलता, किताबें कहाँ से आ गई, कहाँ से सब सीख लिए, ये अल्लाह ताला जानता है। खुद हुजूर सैयदी आला हजरत इमाम इश्कुल मोहब्बत किसी मदरसे में किसी यूनिवर्सिटी में दूर दूर नहीं गए, भले पाँच छः उनके उस्ताद हैं, और इतने उलूम पर आपने सिर्फ पढ़ा नहीं बल्कि किताबें लिखा, वो कहाँ से ली थी? वो खुद फरमाते हैं अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से आ दिया है। तो अल्लाह ताला जो है कुरान में बयान किए हुआ, और आज भी जो है जो लोग सीखना चाहते हैं, पाक सुथरा होना चाहते हैं, कुरान को पढ़ें, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाएंगे और पाक सुथरा भी करेंगे। तो जो लोग डायरेक्ट करना चाहेंगे वो कुरान के भी खिलाफ है और पहुँच भी नहीं पाएंगे। तो हजरत जिब्रील अमीन एक जरिया और सबब बने जो अल्लाह का हकाम लेकर के आते, हुजूर को सुना देते और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम उसको याद भी कर लेते और सहाबा किराम को भी पढ़ा देते और सहाबा किराम भी जो उसको याद कर लेते। फरमाया गया ये तुम्हारे रब की तरफ से हक है, वो किस बिना पर जो ईमान लाए हैं उनके कदम को साबित कदम रखा जाए, उनके दिल में शुभा पैदा ना हो, पता नहीं हम गलत रास्ते पर तो नहीं जा रहे हैं। रब ने फरमाया नहीं, घबराने की जरूरत नहीं है, तुम्हारे कदम मजबूत होंगे, तुम साबित कदम रहोगे, ये कुरान जो आया है इस पर अगर चलते रहोगे तो कभी भी गुमराह नहीं होगे। और फरमाया गया इसमें हिदायत भी है और खुशखबरी है मुसलमानों के लिए। आप सूरह रहमान का दूसरा रुकू पढ़ें, सिर्फ तर्जमा पढ़ें उसको, आपको ऐसा लगेगा ईमान मजबूत है और आपका अकीदा सही है, आपको लगेगा जन्नत की इतनी नेमतें बयान की जा रही हैं, काश की जो है अभी मेरी रूह कब्ज़ हो जाती और मैं उस जन्नत में चला जाता। ऐसी ऐसी नेमतें हैं कि बार बार हम तुम्हारे बताता है कि नेमत का जिक्र फरमाता है, पूछता है अपने रब की कौन सी नेमत को झुठलाओगे, एक नेमत को बयान करता है दूसरा बयान करते सर बार बार पूछता है, तो वो या कि जो है
ईमान वाला जब पढ़ता है उसका ईमान ताजा हो जाता है, जन्नत के बयान हो, हूरों का बयान हो या जन्नत के मनाजिर हो, बल्कि का दिल शौक होता, काश ही जो मैं वहां पहुंच जाता। और यकीनन ऐसा हुआ भी है कि बार दफा जब उन्हें खुशखबरी सुनाई जाती ये जन्नत आपके लिए है, उनको तमन्ना होती और ख्वाहिश करते अगर मेरे लिए है अल्लाह मेरी रूह कब्ज कर ले, मैं अभी जन्नत में चला जाऊँ। और हुआ भी है इसी तौर उनका इंतकाल हो जाता। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया ये ईमान वालों के लिए हिदायत और खुशखबरी है। और आगे फरमाया गया वइन्नहु लतंसीन रब्बिल आलमीन नज़ल बिर्रूहिल अमीन अला क़ल्बिक लितकून मिनल मुनज़िरीन बिलिसानिन अरबिय्यिन मुबीन वइन्नहु लफी ज़ुबुरिल अव्वलीन। सूरह शुअरा की आयत करीमा 19-12 की फरमाया गया और बेशक ये किताब रब्बुल आलमीन की उतारी हुई है, उससे लेकर रूहुल अमीन उतरे हैं, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके क़ल्ब यतक पर गोया कि उसको उतारा गया है ताकि आप लोगों को डराने वाले हो जाएं। ये ऐसी अरबी जबान में है जो बिल्कुल वाजा है और उसका जिक्र पहले किताबों में, पहले लोगों की किताबों में मौजूद है। गोया कि जो है इसमें बयान किया गया कि हजरत रूहुल अमीन, उनको कभी रूहुल कुद्स कहा जाता, रूहुल अमीन कहा जाता है, वह अल्लाह ताला की तरफ से लेकर के आए, हुजूर के क़ल्ब यतक पर उतारे। और ये बिल्कुल फसीह अरबी जबान में है, दुनिया के अंदर जितनी भी ज़बानें बोली जाती हैं, मैंने उनका बताया था हज़रत आदम के जिक्र में कि हज़रत आदम अलैहि सलाम को जो अल्लाह ताला ने ज़बान सिखाई थी अल्लामा आदम रसूलों पर, उसमें एक दो ज़बान, 10 ज़बान नहीं थी, 7 लाख ज़बानें उनके जारी कराई गई थी। और किस ज़बान में किसको क्या कहा जाता वो भी उनको बता दिया गया था। उन तमाम ज़बानों में सबसे बेहतरीन और बेस्ट ज़बान जो है अरबी ज़बान है। क्यों? अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब को वहाँ पर नाज़िल फरमाया, अपनी आखिरी किताब उसी ज़बान में उतारा। जन्नतियों की ज़बान भी अरबी है, यहाँ तक कि मरने के बाद ऑटोमेटिक जो हमारा दिमाग का सिस्टम अरबी हो जाता है। कब्र में जाएंगे चाहे कोई पढ़ा लिखा हो ना हो, फरिश्ते जब पूछेंगे तो आपको इंग्लिश में या किसी में नहीं पूछेंगे, उर्दू में नहीं पूछेंगे, मन रब का तुम्हारा रब कौन, अरबी में पूछेंगे। और बंदा ये सवाल पैदा कर सकता कि हम अरबी नहीं जानते, काफी लोग लेकर कभी कैसे अरबी बोलेंगे, तो ऑटोमेटिक जो है उनकी ज़बान पर अरबी जारी हो जाए क्योंकि अल्लाह ताला ने हमको बनाया है और हमको कैसे चलाना वो अच्छी तरह जानता है और कब क्या चीज़ सेट करना उसको भी जानता है। तो अल्लाह तबारक व तआला सबकी ज़बान पर अरबी डाल देगा और सब लोग मरने के बाद गोया कि अरबी बोलेंगे। तो ये प्यारी ज़बान है और दुनिया के कोई गोशा ऐसा नहीं जहाँ अपनी सलाम की बात ना पहुँची हो, कुरान ना पहुँचा हो, हुज़ूर के अखलाक ना पहुँचे हो और कुरान की अरबी ज़बान जो है ना सिखाई जाती हो। भले थोड़े लोग मिलेंगे लेकिन आपको मदरसा ज़रूर मिलेगा, कुरान की तारीख देने वाले ज़रूर मिलेंगे और दुनिया के जिस गोशे में चले जाएँ आपको अरबी बोलने वाले ज़रूर मिलेंगे, क्योंकि ऐसी प्यारी ज़बान पूरी दुनिया के अंदर नहीं है। लेकिन अफसोस यही है कि जितना मुसलमान कम चीज़ जानते हैं वो कुरान का पढ़ना जानते हैं, कुरान का जो ज़बान अरबी में बोलना नहीं जानते। ये हमारे लिए हिलमा नसीब और बदनसीबी की बात है कि जिसको सीखना चाहिए उसके बिल्कुल बहुत दूर पर से कुछ हमने डाल दिया है और जो सिर्फ दुनिया में काम आएगी रात दिन उस पर पीछे लगे हुए हैं। तो गोया कि प्यारी ज़बान जो है अरबी ज़बान में है और फरमाया गया इसका जिक्र जो है अगली जो किताबें थी तौरात हो, ज़बूर हो, इंजील हो, उसमें भी इसका जिक्र किया गया था और वो लोग हुज़ूर अलैहिस्सलाम को और आप पर नाज़िल की जाने वाली किताब को अच्छी तरह जानते थे। एक और अल्लाह ताला ने बयान फरमाया इन्नहु लक़ौलु रसूलिन करीम ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول الشيطان الرجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم। فرمایا گیا بے شک یہ قرآن معزز قاصد جبریل کا لایا ہوا قول ہے جو قوت والا ہے مالک عرش کے ہاں عزت والا یعنی رب کی بارگاہ میں ان کا بڑا مقام ہے سب فرشتوں کے سردار ہیں فرمایا گیا وہاں کا امین ہے اور تمہارا یہ ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کوئی مجنون تو نہیں یعنی کفار مشرکین جو حضور علیہ السلام کو پہلے صادق اور امین بولتے تھے کہ سب سے سچے ہیں سب سے بہترین نوجوان ہیں لیکن جیسے حضور علیہ السلام نے اعلان نبوت فرمایا ان کی بتوں کی برائیاں بیان ہونے لگیں رب کی باتیں ہونے لگیں تو جن کو صادق اور امین کہتے تھے جن کے پاس اپنی امانتیں بھی رکھتے تھے معاذ اللہ ان کو جادوگر مجنون پا کر کہنا شروع کر دیا۔ یہ کیوں؟ یہ صرف دشمنی اور حسد کی ایک چیز ہوتی ہے۔ بندہ جو ہے جس کو کتنا بھی چاہتا ہو لیکن حسد جیسی برائی پیدا ہو جائے دل میں وہ اس کا دشمن ہو جاتا ہے۔ اب جو فضائل وہ بیان کرتا تھا جس زبان سے اب اسی زبان سے برائی بیان کرنا شروع کر دے گا۔ اور مکے والوں نے حضور علیہ السلام کے ساتھ ایک کیا
का, यहाँ तक उनको मजनू और पागल कहना शुरू किए। रब ने फरमाया तुम्हारे साथी जो है ये मोहम्मद बिन अब्दुल्ला ये कोई मजनू और पागल नहीं है। अगर वो मजनू और पागल होते उन्होंने किसी मदरसे में नहीं पढ़ा, कोई उस्ताद नहीं है, इतनी बेहतरीन किताब पेश करते हैं, क्या पागल बंदा ऐसा पेश कर सकता। उसको तो खुद की अकल की भी तमीज नहीं होती है, क्या बात करना उतना वो भी नहीं जानता मजनू और पागल। तो हुजूर अली सलाम ऐसा कलाम कैसे पेश कर सकते हैं। और फरमाया गया वाला कतराव की रोफ़िक मुबीन, बिला शुबा इस रसूल ने उस कादिस जिब्रील को रोशन किनारे पर देखा, यानी जिब्रील से भी बार बार मुलाकात हुई, आपने उनको देखा भी, बल्कि जिब्रील अभी बगैर इजाजत के हुजूर के घर में भी नहीं आ सकते थे। यहाँ तक कि उलमा फरमाते हैं हमेशा याद रखना चाहिए कि अम्बिया किराम का मरतबा जो है फरिश्तों से ज़्यादा अफ़ज़ल है, क्योंकि वो खादिम है, वो जो कासिद हैं जो लेकर के आते हैं, पैगाम लेकर के आते हैं। जाहिर सी बात है जो बॉस है या किसी मुल्क का मालिक है, जो कासिद उसके पास गया वो तो बराबर नहीं हो सकता। तो फरिश्ते भी मासूम हैं, अम्बिया किराम भी मासूम हैं, लेकिन अम्बिया किराम का मकाम जो फरिश्तों के से ज़्यादा ऊँचा है, चाहे कोई भी फरिश्ता हो। तो फरमाया गया जो है जिब्रील अमीन को हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उफ़ मुबीन पर देखा, वमा हुवा अल-ग़ैब बिज़नी, फरमाया गया ये गैब बताने वाले नबी जो है गैब बताने पर बखील भी नहीं है। वो एक हुजूर का एक कमाल बयान किया गया, नबी के मान ही होते हैं गैब की खबर देने वाला। और आप जो है कंजुल ईमान से यदि आला हजरत का तर्जमा पढ़ें, इसके अलावा जितने तर्जमे हों चाहे उर्दू में हो, गुजराती में, इंग्लिश में हो, नबी का तर्जमा उन्होंने नबी किया। क्यों? अगर वो नबी का तर्जमा कर दे गैब की खबर देने वाला, उनके जो अकीदे पर गोया की लाठी पड़ जाए, इसलिए उसका तर्जमा ही नहीं कभी करते हैं। और सैयद आला हज़रत ने उसका तर्जमा किया, गैब बताने वाले नबी जो है ये गैब बताने पर गोया की बखील भी नहीं है। बखील उसी आदमी को कहा जा सकता है जिसके पास माल हो, दौलत हो और खर्च न करता हो, वो बखील माना जाता है। एक गरीब बेचारा है, उतने से घर नहीं है, मकान में नहीं, पैसा नहीं, बोले बहुत बड़ा बखील है। किस चीज़ का बखील है? उसके पास माल ही नहीं है तो बखील कहाँ से होगा? गोया के हुज़ूर अलैहि सलाम गैब की खबरें देते हैं और इस गैब की खबर देने पर कोई कंजूसी नहीं करते। आप जन्नत का वाकया और जहन्नम का वाकया दो सिरे वाकया जो कुरान में हुज़ूर ने खबर दिया है, हुज़ूर ने सहाबा इकराम को बताया है, आखिर ये कौन बता सकता है? कल की खबर क्या होने वाले, हुज़ूर अलैहि सलाम ने क़यामत तक की खबरों को बता दिया, कौन कौन शुक्र पैदा होंगे, क्या क्या होंगे, कैसे दज्जाल निकलेंगे, सब हुज़ूर ने बता दिया है। तो हुज़ूर अलैहि सलाम के बारे में फरमाया गया ये जो है गैब बताने वाली चीज़ तो जो बखील नहीं है, बल्कि ये जो है उनका नाम ही है ये गैब की खबर देने वाले। और आगे फरमाएगा मा हुवा बिक़ौल शैतान रजीम, और ये कुरान किसी शैतान मरदूद का कौल नहीं है, ये रब का कलाम है। रब तबारक व तआला ने अपने हबीब पर नाज़िल फरमाया, जो शैतान को बोलते हैं हुज़ूर अलैहि सलाम अपने तरफ से गढ़ करके बोलते हैं, ये उनकी बकवास है। हुज़ूर अलैहि सलाम जो वो तो उनका उस्ताद भी नहीं है, पढ़ना लिखना उस वक्त नहीं जानते थे, हुज़ूर से सीखे नहीं थे, इसीलिए आपको उम्मी कहा जाता, बगैर पढ़े सब कुछ जानते थे। लेकिन जो लोग इसका तर्जमा करते हैं अनपढ़, तो अनपढ़ का तर्जमा इसका नहीं होता, ये भी अकीदा लोगों को दुरुस्त कर लेना चाहिए। अनपढ़ बोलते उस बंदे को जो कुछ भी नहीं जानता हो, हुज़ूर अलैहि सलाम तो सब कुछ जानते हैं, जन्नत और दोज़ख की खबर जानते हैं, किताब की मात्रा जानते हैं, लिखना पढ़ना जानते हैं, तो क्यों हुज़ूर को अनपढ़ कहा जाएगा? तो वो या कि लोगों ने तर्जमा करने में गलती की और अपने आप को बर्बादी के रास्ते पर डाले, तो हुज़ूर अलैहि सलाम को माशाअल्लाह उन्होंने अनपढ़ कर दिया। तो वो या कि जो है हुज़ूर अलैहि सलाम बेपढ़े हैं, अल्लाह ताला ने जो पढ़ाया है, पढ़ाने वाला रब तबारक व तआला, पढ़ने वाले अल्लाह के हबीब हैं, और जो किताब पढ़ाई गई है वो तमाम किताबों में सबसे अव्वल वाला है, इसलिए किसी उस्ताद और टीचर की ज़रूरत भी नहीं है। और होता क्यों है, ऐसा क्यों हुआ कि आपका कोई उस्ताद न रहे? इसलिए कि जो बंदा किसी के पास पढ़ता है उस्ताद की तासीर में तकलीफ करता है, उनका अदब बजा लाता है, हुज़ूर अलैहि सलाम अपने उस्ताद का अदब एहतराम करते, जबकि कुरान में वो तो ज़रूर हो तो ज़रूर कि हुज़ूर अलैहि सलाम की तासीर में तौकीद करो। तो गोया कि अगर आपका उस्ताद कोई होता तो जाहिर सी बात उस्ताद की तासीर में तकलीफ करनी पड़ता, और उस्ताद का जो अदब जो है माँ बाप से भी ज़्यादा है। माँ बाप जो दुनियावी चीज़ों के वसाइल पैदा करते हैं, एक उस्ताद जो होता है, मालिम जो होता है, वो आखिरत का सरमाया बनाता है, आखिरत का घर बनाता है, दीन की तालीम देता है। इसलिए हुज़ूर अलैहि सलाम का कोई उस्ताद नहीं, और अगर कोई उस्ताद होता भी तो लोग ये कहते हैं जब इनके इल्म का ये आलम है तो इनका उस्ताद कितना इल्म वाला होगा, क्योंकि जो है दरख्त जो है अपने फलों से पहचाना जाता है, और जो शागिर्द जो है उस्ताद जो है अपने शागिर्द से पहचाने जाते हैं, जिस मदरसे के पढ़े हों, जिसके पढ़े हों,
तो कोई पूछता कि फला क्या पढ़े हुए हैं, फला को उस्ताद है, पता चल जाता बड़े मर्तबे वाला, फला बुजुर्ग से पढ़ा। क्यों? ये उस्ताद जो है अपने शागिर्दों से पहचाने जाते हैं। अगर आपका कोई उस्ताद होता तो कोई कह सकता था कि हुजूर अलैहि सलाम फला से पढ़े हुए हैं, तो आपका उस्ताद कई मकाम क्या होता। और जाहिर सी बात है, आपका अगर उस्ताद होता, पढ़े लिखे होते, अपने कुरान पेश करते, तो कोई कहता है ये तो पढ़े लिखे हैं, जो लिख करके पेश कर देते हैं, ये तो जानते हैं फला किताबों को पढ़ना, इसलिए अपने तरफ से पेश करते हैं। तो अल्लाह ताला ने कोई मौका नहीं छोड़ा कि कोई बंदा इतराज़ करे और हुज़ूर अलैहिस्सलाम पर इल्ज़ाम लगाए। लेकिन ये बात हमेशा याद रखें, कोई कितना भी साफ़ सुथरा हो, कितना भी नेक परहेज़गार हो, लोग छोड़ते नहीं, चाहे कोई वली हो, आलिम हो, इमाम हो, यहाँ तक कि नबी को लोग नहीं छोड़ते, अल्लाह को नहीं छोड़ते। लोग अल्लाह को भी गालियाँ दे देते, बकवास करते हैं, तो आप ये कैसे बोल सकते हैं हमें कोई ना बोले? ये तो हो ही नहीं सकता कि आप हक पर हों और आपको कोई कुछ ना कहे। ये तो इम्तहान एक होता है, जो बंदा जितना साफ सुथरा होता है उसके ऊपर हल्का सा जो धब्बा भी पड़ जाए तो पता चलता है यहाँ पर धब्बा पड़ा होगा, और लोग कीचड़ उछाने के लिए तैयार रहते हैं। तो रब तबारक व तआला ने बयान फरमाया, वमा हुआ बिकौल शैतान रजीम फअय्य तज़ुन इन हुवा इल्ला ज़िक्रुल लिलआलमीन लिमन शाअ मिनकुम मुस्तकीम। फरमाया गया, ये कुरान जो है किसी शैतान मर्दूद का कौल नहीं। फिर तुम किधर जा रहे हो, कौन सी किताब पढ़ रहे हो, क्यों इधर उधर भटक रहे हो? कुरान की तरफ आओ, ये सिर्फ तमाम जहान वालों के लिए नसीहत है जो तुम में से सीधी राह चलना चाहे। यानी फरमाया गया ये किताब उस जमाने में नाजिल हुई और आज भी ये कुरान कह रहा, इसमें नसीहत है, इसमें इबरत है, जो लोग इससे जो है सीधे रास्ते पर आना चाहें। अब कोई आदमी जो है आना ही ना चाहे तो क्या करेगा? एक आदमी प्यासा है, गिलास का पानी सामने रखा होगा, वो खुद पीना नहीं चाहता है, तो बताए उसकी प्यास कैसे बुझेगी? साफ समुंदर के किनारे भी दौड़ता रहे, जब वो खुद पिएगा नहीं तो कैसे प्यास बुझेगी? इसी तरह जो है कुरान हमारे घर में है, हमारे मस्जिदों में है, लेकिन हम उस पर अमल करना नहीं चाहते, ना उसको सही पढ़ना चाहते हैं, ना उसको तर्जुमा जानना चाहते। लोग जो है तस्वीर लेके बैठे रहेंगे, कुरान को पढ़ेंगे, दूसरे नवाफिल में शौक दिखाएंगे, लेकिन कुरान सीखने की बात आए, चाहे उनकी हो या बच्चों की, तो आप देखें साफ सुंदर था, लोग पता नहीं क्या हो जाता है कि कुरान सीखना, दीन की बातें करना। आप स्कूल या मदरसों को देख लें, हर शहर में, हर सिटी में कितने स्कूल हैं और सब स्कूल फुल है। आपका अगर टाइम पास हो जाए, आप जाए बच्चों को एडमिशन को लेने जगह नहीं, फुल हो गया। लेकिन आप मदरसे में चले जाए, चाहे अफ्रीकन मदरसे हो या हमारे मदरसे, आप जिस वक्त भी लाए बच्चे थोड़े रहते हैं, आपका हर वक्त एडमिशन खुला होता है, क्योंकि समझते हैं कि आप जिस वक्त भी ला गए लेके आए, गनीमत है, कम से कम उसको सीखने को मिलेगा। और मदरसे में कितने बच्चे पढ़ते हैं, हर माँ बाप, हर उस्ताद और हर जो है जहाँ भी रहता है अच्छी तरह जानता है कि जो है ये बच्चे कितने दिन की तालीम या कुरान की तालीम हासिल करते हैं। बहरहाल ये कुरान ऐसी चीज़ है कि जो बंदा जो है इस पर अमल करेगा, अल्लाह ताला उसे तरक्की देगा। और हदीस पाक में फरमाया गया, इन्नल्लाह यरफ़ु बिहादल किताब अक़वामन व यज़ऊ बिहा ख़रीब। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, ऐसी प्यारी किताब है कि कौमों को जो है उरूज अता फरमाता है, मकाम देता है, और जो लोग इसको छोड़ देते हैं, इसको पसे पुष्ट लगा देते हैं, अल्लाह ताला उन्हें खाए खास रुसवा कर देता है। आज पूरे दुनिया में देख लें, अपने घर में देख लें, अपने माहौल में देख लें, अपने जो अपनी जो कमेटी है, लोग हैं, या जिस सोसाइटी में रहते हैं उसमें देख लें, कुरान पर अमल करने वाले कहते हैं। लेकिन जो कुरान पर अमल करते हैं, मिसाल के तौर पर मैं हूँ, हदीस नेमत के तौर पर ना हूँ, चाहे मौलाना साहब हो, यहाँ तक पहुँचाया किस चीज़ ने? हम जो है कहाँ पैदा हुए, किस गांव में रहे, हम जानते नहीं था अफ्रीका क्या चीज़ होती है, लेकिन अल्लाह ताला ने कुरान की बरकत से, इल्म की बरकत से यहाँ तक पहुँचाया, और यानी कई जगहों पर पहुँचाया, वो किसकी वजह से? इल्म की वजह से, कुरान की वजह से। कुरान हमने सीखा और हक बात हमारे उस्ताद ने सिखाया, ये शौक और शौक जो है पड़ा और आप लोगों को ज़रूरत पड़ी, अल्लाह ताला ने हमें यहाँ या दूसरे जगहों पर पहुँचाया, ये तो कुरान की बरकत है ना, और क्या है? हमने इसके लिए कोशिश की, न पैसे लगाए, न हमने यूनिवर्सिटी के काम के, बल्कि मदरसे में पढ़े और कुरान को थोड़ा समझा और ये बात लोगों को पहुँचाने के लिए आगे बढ़े। तो ये कुरान ने जो है हमें इज्जत और मकाम दिया है। ये जो इमाम शरीफ में ये कपड़े चुभे हैं, जो लोग हाथ चुभते हैं, किस में ना कर, मेरी जात की वजह से नहीं है, बल्कि कुरान की वजह से, इल्म की वजह से है, वरना कुरान नहीं सीखता तो कोई उनको पहचानता भी नहीं, जानता भी नहीं। इसलिए जो लोग चाहते हैं दुनिया और आखिरत में आला मकाम हासिल करें, वो कुरान को सीखें, उसके अहकाम को सीखें, अल्लाह तबारक व तआला अपने हबीब के फरमान के मुताबिक आपको मकाम और इज्जत अता फरमाएगा, वो इज्जत जो आप सोच भी नहीं सकते दुनिया के अंदर, और आखिरत में फरमाएगा जो बंदा कुरान पढ़ा उस पर अमल करा उसको तो मकाम मिलेगा ही। माँ बाप को इतने बड़े बड़े ताज दिए जाएंगे,
इतने बड़े बड़े क्राउन पहनाए जाएंगे कि उसकी चमक और दमक देख करके लोग हैरान रहेंगे, ये कौन लोग हैं, इतना बड़ा मकाम मिलेगा मिला हुआ। तो लोग कहेंगे ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने बच्चों को दीन की तालीम दिया, कुरान की तालीम दिया, तो माँ बाप को जो है इतना मकाम मिलेगा, तो जो है उन हाफिज कुरान और आलिम दीन को कितना मिलेगा। बल्कि हदीस पाक का मफहूम है कि हाफिज कुरान से आमिल कुरान से हाफिज कुरान जो कुरान को पढ़ना जानता हो जन्नत में जाएगा, उसको कहा जाएगा ये कुरान को यहाँ से पढ़ और जहाँ तक पढ़ता चला जाएगा ये पूरी जन्नत तेरे लिए, पूरी जन्नत तेरे लिए है। बात इस सिर्फ तबारक अल्लाह दी सूरह यासीन हो, अगर तरतीब से पढ़ना चले पढ़ता जाए तो शायद समंदर के किनारे तक चला जाएगा। अगर सिर्फ जो है सिर्फ सूरह यासीन की बात कर रहा हूँ, एक पारा हो दो पारा हो या चंद पारे पढ़ेगा या जैसे कुरान पढ़ता था जन्नत में तिलावत करते जाएगा उसका मकाम ऊंचा होता है। और कुरान इतनी प्यारी किताब है, अल्लाह के हबीब ने इरशाद फरमाया अफ़ज़लु इबादती उम्मती तिलावतुल कुरान, कि कुरान की तिलावत करना मेरी उम्मत की सबसे बेस्ट और बेहतरीन जो इबादत है। आप जो है देखें कि कुरान का इतना इजाज़ है, आप कुरान को छुएं उसको छूने का सवाब, उसको बोसा लें बोसा लेने का सवाब, देखें उसका भी सवाब, यहाँ तक कि आप पढ़ें उसका भी सवाब, एक हर्फ आप पढ़ें इस्लामी आपको 30 नेकी मिल गई। आप जो एक रुकू आपने तिलावत किया आप उसकी नेकियां गिन भी नहीं सकते। और यहाँ तक कि फरमाया गया जो बंदा कुरान की तिलावत सही मसाले के साथ कर रहा, मांग भी नहीं रहा, दुआ भी नहीं कर रहा, और एक बंदा जो किनारे बैठ कर रब से मांग रहा है, चाहे जन्नत मांग रहा हो दुनिया की नेमत ना मांग रहा हो, अल्लाह के हबीब ने इरशाद फरमाया जो बंदा कुरान पढ़ रहा रब से मांग नहीं रहा, रब से सवाल करने का टाइम नहीं है, उसको जो उस मांग रहे वहाँ से ज़्यादा मिलेगा फ्री में, यानी बगैर मांगे हुए बंदे को मिला किस बिना पर, अल्लाह का कलाम पढ़ रहा अल्लाह से बात कर रहा और ऐसी चीज़ पढ़ रहा जिसकी कोई मिसाल नहीं। आप सिर्फ तसव्वुर करें रब का कलाम है जिसको नबी ने पढ़ा है, सहाबा किराम ने पढ़ा है, इमाम मुस्तहदी ने पढ़ा है, औलिया किराम बुजुर्गान दीन ने पढ़ा है, हम जिनों का दीन मनाते हैं चाहे बहुत से पाक हों वाला हजरत हो सारे उन लोगों ने इस पर अमल किया है, वो किताब हम तक पहुँची है, हम कितना उस पर अमल कर रहे हैं, कितना पढ़ना है और कितना सीखने की कोशिश करना है। अगर बंदे को पता चल जाए फलां का तबर्रुक है, लोग मारे भगते हैं कि ये तो हुजूर का तबर्रुक है, ये तो फलां सहाबी का है फलां बुजुर्ग का, लेकिन इतना बड़ा तबर्रुक हमारे और आपके घरों में है हाथों में है, कोई लेने के लिए तैयार नहीं, कोई लेने के लिए तैयार नहीं है। और एक ऐसा आपको तबर्रुक बताता हूँ जो लोग बोलते हैं ऐसी चीज़ कोई नजर आ जाए जो हुजूर को देख रहा हो काश उसको देख लें तो हमारा भी एक मकाम हो जाए। आपको बता दो आप हर रोज देखते हैं लेकिन कभी ये ध्यान उस तरफ नहीं गया होगा, ये चांद और सूरज जो है जो हर रोज निकलते डूबते हैं तमाम नबियों को देखा है, यहाँ तक कि हुजूर अली सलाम को भी देखा है, सहाबे किराम को भी देखा है और हुजूर अली सलाम के हुक्म पर अमल भी किया है, डूबा हुआ सूरज को हुजूर ने पलटाया भी है, चांद को तो टुकड़ा भी किया है, हम हर रोज देखते हैं, काश की कभी चांदनी रात में आप ये भी देखें ये तो वही तो चांद है जिसको हुजूर अली सलाम ने दो टुकड़ा किया था, यही चांद है जो हुजूर के इशारे पर शक हो गया था और कुरान में उस मंजर में बयान भी किया गया, तो ये वही चांद है जिसको हुजूर ने कभी देखा होगा और बारह देखा, तो ये देखना भी आपका सुन्नत और इबादत हो जाए। लेकिन इतनी बड़ी बड़ी चीज़ें मौजूद है चाहे कुरान हो चांद और सूरज हो, लोग उसके तरफ नहीं भागेंगे, आप कहीं से जो है बाद मुबारक हो या चादर लेके आए लोग पीछे पड़ जाएंगे, काश की छुपने को मिल जाए। हालांकि अहले सुन्नत व जमात के लोग कदर करते इज्जत करते करना चाहिए, ये जो है कुरान में बयान किया गया था मिलते हैं, लेकिन इतना बड़ा तबर्रुक हमारे पास पड़ा हुआ है हम उससे कोई फायदा हासिल नहीं कर रहे, तो ये हमारे लिए जो है समझने की बात है। और आप सभी जानते हैं कुरान हुजूर अलैहि सलाम पर जब नाज़िल हुआ, हुजूर अलैहि सलाम कुरान के उतरने से पहले बार हिरा में जाकर के इबादत भी करते थे, इत्तेका भी करते थे, जिब्रील अमीन तशरीफ लाए और पहली वही जो नाज़िल हुई ये कुरान बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक खलक़ल इंसान मिन अलक اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، ये वो चंद आयत करीमा है जो हुजूर अली सलाम के قلب انور पर जो है पहली बार उतरे और हुजूर अली सलाम को कहा पढ़िए अपने रब के नाम से जिसने सबको पैदा फरमाया, उसने पैदा किया इंसान को जमे उरूम से, पढ़िए आपका रब बड़ा करीम है जिसने इल्म सिखाया कलम से, उसी ने सिखाया इंसान को जो कुछ वो नहीं जानता था, होया कि इसमें पढ़ने और सीखने के ताल्लुक से कई बार है सबसे पहली आयत जो मुसलमानों पर नाज़िल हुई हुजूर के सदक़े में होया कि पढ़ने के ताल्लुक से। और आज पूरी दुनिया के अंदर जितना मुसलमान अनपढ़ है शायद कोई कम, चाहे दुनियावी तालीम हो दीनी तालीम हो, ये हमारी बदन
तनसीबी या फिर बर्बादी का सबसे अव्वलीन वजह है, रीजन है, मुसलमान पीछे है और मुसलमान जो है हर तरह से परेशान है। क्यों? कि जो चीज हमको लेना चाहिए था उसको हम लोगों ने छोड़ दिया है, और उस चीज के जरिए जो है अल्लाह तबारक व तआला जो है सिखाता है, बताता है, बंदा जो कुछ भी नहीं जानता था अगर कुरान पढ़े, दिन की बातें पढ़े, तो अल्लाह तबारक व तआला जो उसको अता फरमाता है और उसको नवाजता भी है, जैसा कि कुरान में बयान किया गया है। कुरान की बातें बहुत सारी हैं, बहरहाल कुरान को समझने के लिए ये चंद नमूने मैंने पेश किए आपको शौक दिलाने के लिए, लेकिन आप देख सकते हैं हमारे मुसलमान भाई का शौक कितना है। लेकिन आज नफली नमाज के ऐलान कर दें, जो कभी नहीं आते तो भी आएंगे, हालांकि वह नफल है। और हमेशा याद रखें, नफली की कोई बुराई नहीं है, कोई आदमी बुराई नहीं कर सकता, मसला बताता है जिसके जिम्मे फराए बाकी हैं, जिसके फराए छूटे हुए हैं, उनकी नफल एक तरफ है, वो उस वक्त तक कबूल नहीं होंगे जब तक कि फरायद अदा ना हो। और उसकी छोटी मिसाल, आपसे कोई बंदा 10 मिनट कर्ज ले जाए या 1 लाख ले जाए और कर्ज अदा ना करे, आपको जो है अतर पेश करे, अमामा कभी पेश करते, कलम पेश करते, खाने की चीज़ें भी इफ्तारी पेश करे और पैसे आपके नहीं दे, तो क्या आप उससे खुश हो जाएंगे? ऐसी बात नहीं, कोई बोले मेरा पैसा देता नहीं, आप छोटी छोटी चीज़ से हमको लाता खुश करने के लिए, आप कभी भी खुश नहीं होंगे। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला भी नवाफिल और मुस्तहबात से खुश नहीं होगा जब तक कि फराइज वाजिबात अदा ना करें। इसलिए जो अहम चीज़ हो उसको जो लेना चाहिए, उसको अखज करना चाहिए। अगर बंदा साहिब तरतीब है, नमाज का काम तो पढ़े, रात दिन पढ़े हो जाए, काम तो रातों को 100-100 रकात नफल पढ़ते थे, कई कई 100 रकात पढ़ लेते, कौन मना करता है? कोई नहीं मना करता है। लेकिन आप जो है वाजिबात फराइज को छोड़ करके नवाफिल के पीछे लगे हुए हैं, किस बिना पर? ये शैतान का बहुत बड़ा धोखा है। और ये कोई आलिम है मुखालफत नहीं करता, लोग बोलते हैं मौलाना इसके खिलाफ तकरीर की, खिलाफ नहीं है, हक बात बताना, अगर मैं नहीं बताऊंगा तो कौन बताएगा? शैतान किसी को पढ़ा पढ़ा करके बर्बाद करता है, किसी को ना पढ़ा करके दूर करता है। तो आदमी जो है ऐसी चीज़ में लगे हुए, आप किसी मजार पर चले जाएँ, लोग वहाँ पर मुस्तहबात कितना कर रहे हैं, लेकिन आप आसान होती है नमाज का टाइम देख लें, कितने लोग नमाज में होते हैं, कितने लोग मजार पर होते हैं, आप देख रहे हैं। ये कोई झूठ नहीं है, या आप उसको अच्छी तरह जानते हैं, यही वजह कि गैर जो है हम पर इल्ज़ाम लगाते हैं, जो चीज़ फर्ज है उसके ऊपर तवज्जो नहीं है, जो फर्ज रही है मुस्तहब है उसके ऊपर लोग इतनी कोशिश कर रहे हैं, लगता है पूरा दी नहीं। ये क्यों होगा? ये हमारी और आपकी गलती है। और ऐसा नहीं कहा उलमाए कराम ने मना नहीं किया, किताब सब लिखा हुआ है, लेकिन कौन मानता? अपने घर में अगर मनाना चाहे कोई नहीं मानता है, इतनी बड़ी कौन कैसे माने? तो इसलिए जो है आपको हमेशा इस बात को याद रखना चाहिए, ऐसी रात और ऐसे बड़े दिनों में आप क्या करें, बेहतरीन तरकीब, उन्हें आप उतना ही देर लगाएं, उससे कम भी लगा सकते हैं, आप उतनी देर में अपनी छुट्टी कदा नमाज पढ़ना है। आपकी जिम्मे पता है आपका बालिग हुए कितनी नमाजें आपकी छुट्टी है और रोजाना कितनी नमाजें हैं, आपको अच्छी तरह पता है, कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। तो आप जो है उन नमाजें की कदा करें, उनको पढ़ें, आपको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। और आपने नियत कर ली कि हम छोटे छोटे जो हमारे इबादतें छुट्टी हुई हैं उसको हम पढ़ेंगे, आपका सवाब भी मिलेगा, आपकी नीयत भी पक्की। अगर खुदा ने खास्ता इंतकाल कर गए, अल्लाह ताला अपने रहम करम से माफ़ी कर देगा। आप नीयत तो पहले करें, कोशिश तो करें, और रोज़ाना जो 5 वक्त नमाज है हर टाइम पर एक वक्त की कदा कर लें, एक वक्त पढ़ते रहें। तो बात यह आ गई कि जो नवाफिल है, अगर बंदा उसके जिम्मे फराइज हैं, चाहे रोज़े हो या नमाज हो या दूसरी इबादतें हो, तो नवाफिल एक तरफ रहेंगे। ये कोई बात जो ढकी छुपी नहीं है, ये किताब में लिखी हुई है और इसी पर फतवा और मसला है, और यही आप जानते हैं, जैसा कि मैंने कर्ज का मिसाल देकर के समझाया। तो हमारा कुरान जो है हमारे पास हिदायत के लिए मौजूद है। कुरान कहता है, इन्ना हादा कुरान यहदी लिल्लती अक्वम व युबश्शिरुल मुमिनीन अल्लज़ीन यअमलूनस सालिहात अन्न लहुम अजरन कबीरा। 15वीं आयत करीमा, रब ने फरमाया ये कुरान, बेशक ये कुरान जो है सीधी राह की हिदायत देता है, जो सबसे सीधी राह है, सिरात मुस्तकीम जिसको कहा जाता है, ये सीधी राह की हिदायत देता है। और जो लोग इस हिदायत पर आ जाते हैं, मोमिनों को अल्लाह ताला जो है जन्नत की खुशखबरी सुनाता है कि नेक अमल करते हैं उनके लिए अजर कबीर है। अजर कबीर बताएगा, अजर कबीरा, जबकि दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं उनको फरमाया मतारन कलील, ये काफिर मुश्रिकीन को जो कुछ मिले थोड़ी पूंजी है, ये तो मरने के बाद सब खत्म हो जाएगा। लेकिन जो कुरान का अजर है, आखिरत का अजर है, ये बहुत बड़ा अजर है। अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, तो उसी अकबर से जो हो गया कबीर भी है, उनके लिए अजर कबीर है। जो कुरान पर अमल करते हैं उसके बताए रास्ते पर चलते हैं, और कुरान के तरतीब
तरतीब के तालुक से जानते हैं कुरान ऐसे किताबी शक्ल में नाजिल नहीं हुआ, बल्कि कुरान जैसे जरूरत पड़ती 23 साल में थोड़ा थोड़ा नाजिल हुआ। हुजूर अलैहिस्सलाम खुद याद कर लेते, सहाबे कराम को पढ़ा देते, सहाबे कराम याद भी कर लेते, और अल्हम्दुलिल्लाह अरब के लोग चाहे उस जमाने के बाद उनको याददाश्त जो है जो जो तमीज है यानी याद रखने का जो मादा उनके अंदर बहुत पाया जाता है, वो एक बार सुन लेते याद हो जाता है, पूरी पूरी सूरत याद कर लेते। यही वजह है कि जो है हर घर में हाफिज़ कुरान होते हैं, औरतें भी याद कर लेते, सहाबे कराम के घर वालों को बताते वो भी याद कर लेते, कभी पत्थरों पर कभी लकड़ियों पर कभी चीज़ों पर लिख दिया जाता, ऊँट की हड्डियों पर लिख दिया जाता, इस तरह जो लिख लिख करके जमा होता रहा। और हर घर में हाफिज़ कुरान होते, कभी जो है ऐसा नहीं होता कुरान गायब हो जाएगा भूल जाए, क्योंकि हर घर में कुरान मौजूद है, हर घर में हाफिज़ कुरान मौजूद है। लेकिन ये तरतीब जो लिखने वाली है हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में दो नहीं बल्कि कितने 13 सहाबे-ए-किराम तो जो वही को लिखते थे। आयत करीम आई, हुज़ूर अलैहिस्सलाम बता दी इस आयत को फलां जगह लिखने, ये तरतीब फलां जगह पर डाल, इस तरतीब से सहाबे-ए-किराम लिखते रहे, याद भी करते रहे, लेकिन किताबी शक्ल में हुज़ूर के ज़माने में नहीं था। हुज़ूर के ज़माने में ऐसे था कि पत्थरों पर लकड़ियों पर या जो है दूसरी झंडियों पर ऐसे ही महफूज था, लेकिन जो है हज़रत अबूबकर सिद्दीक़ का ज़माना आया, किसी जंग में जो है 70 सहाबे-ए-किराम ऐसे शहीद हुए या 700 सहाबे-ए-किराम जो सब के सब हाफिज थे, सब के सब हाफिज थे, और ये हुआ कि अगर ऐसे लोग शहीद होते रहेंगे शायद कुरान ज़ाया हो जाए, इसलिए उन्होंने कहा कि कुरान को जमा किया जाए। और ज़ैद बिन साबित को हुक्म दिया जमा करें, उन्होंने कहा कि जो हुज़ूर ने काम नहीं किया आप क्यों करते हैं, जो हुज़ूर ने कहा जो सवाल ये करते ना हुज़ूर के ज़माने में नहीं था आप क्यों करते हैं, तो उन सहाबे-ए-किराम से पूछा गया हुज़ूर ने ये काम नहीं किया था आप क्यों किए। कुरान का जमा करना, कुरान को इस तरह नज़र रखना, ये बिदअत तो ज़रूर है लेकिन ऐसी बिदअत जो पूरे दुनिया में जो है ये कामयाबी लाने वाली बिदअत है। तो इसलिए जो है सहाबे-ए-किराम ने हुज़ूर ने जो काम न किया हो अगर उसमें भलाई और खैर हो आप करें, शरीयत नहीं मना करती है, जिसको बिदअत हसना कहा जाता है। ने जमा किया कुरान को जमा किया गया, एक शक्ल में तैयार करके रख दिया गया। सैयदना फारूक आजम का ज़माना आया, वैसे ही चलता रहा क्योंकि उनके ज़माने में इतने फतूहात हुए इस तरफ उन्होंने तवज्जो नहीं की और कुरान को दूसरे अंदाज में जमा करने का मौका नहीं मिला। लेकिन सैयदना उस्मान गनी के ज़माने में ऐसा वाकया हुआ, कोई सहाबे करीम सफर में तशरीफ ले गए, वहाँ पर उन्होंने देखा कुरान कोई किसी अंदाज में पढ़ रहा, कोई किसी अंदाज में पढ़ रहा। मिसाल के तौर पर आप सुवाइली ले लें, यहाँ की सुवाइली अलग है, आप डोडोमा चले जाए उसकी सुवाइली अलग, कुंडोवा चले जाए उसकी सुवाइली अलग है, अरूशा चले जाए या केन्या चले जाए उसकी सुवाइली थोड़ा अलग है। तो अरबी सबकी एक थी और आज भी अरबी जो बोली जाती है यमन वालों के लिए देखें अंदाज अलग होता है, मिस्र वालों को देखा अलग होता, अरब वालों को देखा अलग होता, अरबी है लेकिन उनका अंदाज अलग है। कई कई लोग जैसे फर्क होते हैं हम समझ भी नहीं पाते आखिर ये बंदा क्या कह रहा है, अरबी बोल रहा है। तो इसी तरह उस ज़माने में अब जो लोग जो है अपने अपने अंदाज में कुरान को पढ़ना शुरू करते हैं, तो हज़रत उस्मान गनी की खिदमत में पेश किया गया कि आप कुरान को अहले कुरैश पर जमा करें, जो हुज़ूर अलैहिस्सलाम जिस कौम में पैदा हुए जिस इलाके में पैदा उनकी जो अरबी ज़बान है जिस ज़बान में कुरान उतरा है और अल्लाह के नबी ने जो तफ़सीर बताया है चाहे नमाज की हो रोज़े की हो ज़कात की हो दूसरी चीज़ें कुरान के हवाले से, ज़ाहिर सी बात है कुरान कहता है मा यंतिकु अनिल हवा इन इल्ला वही युहा, हुज़ूर अलैहिस्सलाम तो वही बताते हैं जो वही होती है, अपनी मर्ज़ी से कुछ नहीं कहते। तो हुज़ूर ने जो तफ़सीर बताई जो तफ़सीर की आज वो तफ़सीर किताबें मौजूद है, ये भी हुज़ूर का मौजज़ा, हुज़ूर का उठना बैठना सब कुछ जो किताबों मौजूद है, हुज़ूर की शक्ल को देखना चाहते हैं आप शमाइल नबी पढ़ें, हुज़ूर के बाल से लेकर के पैर के नाखून तक आप अच्छी तरह पढ़ समझ सकते हैं और किसके क्या बरकात वो भी आपको मिलेंगे। गोया कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने सहाबे-ए-किराम को बताया, सहाबे-ए-किराम ने जो है जमा किया और उसी अंदाज में जमा हुआ जिस अंदाज में अल्लाह ताला ने नाज़िल फरमाया, जिनका ये अकीदा कि कुरान 40 पारे थे 10 पारा सैयदना उस्मान गनी ने दूसरे में माशाल्लाह ज़ाया कर दिया, ये सरासर झूठ और इल्ज़ाम है। जो कुरान की एक आयत करीमा के बारे में ये कुरान में से नहीं है या कुरान में से निकाल दिया गया वो काफिर मुर्तद बेईमान है, वो कुरान पर अमल करने वाला नहीं है। इसलिए कुरान उसी अंदाज में है जिस अंदाज में नाज़िल किया और आज भी कहीं भी फ़र्क नहीं होता है, ज़बर ज़ेर बाद में लगाए गए लेकिन कुरान का ये मौजज़ा देखें, अगर अपनी मस्जिद में कहीं भी अगर कोई अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन की जगह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़े तो छोटा बच्चा बोलेगा ये कहानी गलत पढ़ रहा है, ये रब्बिल आलमीन का रब्बिल आलमीन कहाँ से आ गया। इसी तरह कुरान की कहीं भी एक आयत भी वाह भी छूटता फा भी छूट जाता है फ़ौरन हुक्म मिलता है कि ऐसा नहीं ऐसा होना चाहिए,
तो ये कुरान का मुजज़ा कुरान इसी अंदाज में था और है और क़यामत तक रहेगा, इसलिए कुरान को हमें पकड़ना चाहिए, मजबूती से थामना चाहिए, और जब तक हम कुरान पर अमल नहीं करेंगे तब तक दुनिया और आखिरत की कामयाबी नहीं मिलेगी। अल्लाह तबारक व तआला कुरान की बरकत से हम तमाम के मरहूमीन की बख्शिश फरमाए, जो बयान किया गया अल्लाह ताला उसे कबूल फरमाए, हम तमाम को कुरान को समझने समझाने दूसरों तक पहुँचाने की तौफीक अता फरमाए, और रमज़ान की इबादतें कबूल करें और बार बार रमज़ान का महीना दिखाए। आपका वक्त ज़्यादा लिया, इसलिए कुरान की बात थी, कुरान की ज़बान में थोड़ा वक्त ज़्यादा हो गया।